बताओ तुम लोग किसके लिए काम करते हो? क्या करना है यहाँ पे तुम लोग? बताओ। नहीं बताऊंगा। बताओ। बता यहाँ पे तू क्या करने आया? बता। भाई मैं सिर्फ पत्थर काम करता, मुझे नहीं पता है। बता किसके लिए काम करता है तू? सुपर सत्या के लिए। कहाँ मिलेगा ये? आगे जाके चौराहा मिलेगा। हाँ सर, क्या हुआ? कहाँ हो तुम लोग? वो लोग तो सो गए। क्या? कौन बोल रहा है? तुम सबका खात्मा बोल रहा हूँ। कहाँ है तू? आ जाओ गोदाम पे। रुक, वहीं आता हूँ अभी, रुक। अब क्या करेगा? कैसे अपने इस कॉलोनी को बचाएगा? बस एक बटन है इसके लिए खत्म होने के लिए। पूरी कॉलोनी लास्ट। बता क्या करेगा? दम में दौड़ और अब बचा ले अपनी कॉलोनी को।